हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द माय यूट्यूब चैनल सिविल इंजीनियरिंग फैक्ट। तो बेसिकली आज जो आपका टॉपिक होने वाला है, जैसे आप देख पा रहे हैं, ये ये पैनल फाउंडेशन की पोरिंग चल रही है। इसका वक्त चल रहा है, तो मैं आपको दिखाऊंगा इसकी पोरिंग कैसे की जा रही है। ठीक है। और बेसिकली ये वीडियो मैं वो इसीलिए डाल रहा हूँ क्योंकि काफ़ी टाइम से मैंने आपको कोई वीडियो अपलोड नहीं किया है, क्योंकि थोड़ी प्रॉब्लम चल रही है इस टाइम मेरे साथ। That's why I could not upload any new video, so I just here to only tell about that what is going on the side, so you can see. ये हमारी राफ्ट कहलाती है, जो वायर्स को बांधे हुए राफ्ट